दोस्तों ये लड़की जेल में मजे से चॉकलेट को चिप्स में इंजेक्ट करती है तो ये कुछ ही पलों में चॉकलेट चिप्स में तब्दील हो जाता है। तो ये सब देखकर ये पुलिस वाला काफी हैरान हो जाता है। तो ये भी भागते भागते जाता है और चॉकलेट और चिप्स को ले आता है और इधर अभी ये चॉकलेट को चिप्स में डाल ही रहा होता है। तभी ये लड़की मौके का फायदा उठाकर जेल से भागने लगती है। उसके बाद जो इस पुलिस वाले के साथ होने वाला है उसे देखने से पहले आप हिंदू और मुस्लिम में से सबसे ज्यादा किसको पसंद करते हो? मुस्लिम को पसंद करने वाले वीडियो को एक लाइक करेंगे और हिंदू को पसंद करने वाले चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिखेंगे। अरे ये तो सच में बन गया यार, कमाल ही हो गया।